एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। तो भैया आज के सीन आप लोगों से शेयर कर देता हूँ। तो जैसा कि आप लोगों ने शायद देखा हो, इसका जो टायर है ना वो काफ़ी ज़्यादा रफ़ हो गया था और जिक्सर। तो भैया जिक्सर का टायर चेंज करवाने के लिए जा रहे हैं। तो स्पोर्ट्स बाइक का टायर चेंज करवाना ना एक हैसल है। तो आपसे शेयर करते हैं अपना एक्सपीरियंस किस तरह से रहता है। अभी जा रहे हैं, अल्लाह खैर करे, रोज़े में दोपहर का टाइम हो रहा है और लेट्स गो। इसको थोड़ा सा होने देते हैं गरम और फिर निकलते हैं। अस्सलामुअलैकुम। यहाँ से जो है इसका टायर खुलवाते हैं। अस्सलामुअलैकुम भाई, क्या हाल है? सर टायर खोलना है, मैं खुलवा दूँ जल्दी से। तो ये भाई इसका टायर यहाँ से खुलवाते हैं और देख सकते हैं आगे। अच्छा भाई, यही चीज़ अगर आप लेके चले जाओगे ना पंचर वाले के पास डायरेक्ट, वो जो है ना बाइक को देख के बोलेगा अबे भाई मैं नहीं करूँगा और टायर नहीं खोलूँगा। वही देखो ये साथ लड़के ने कैसे खोल लिया आराम से टायर। टायर जो है अलग हो चुका है, अब इसको लेके चलते हैं चेंज करवाने। इसको आपको दिखा दो कि फुल टाइम वो भी नहीं है कि प्रॉपर सेटअप है। तो देखें यहाँ पे आप स्टैंड रखो इसको, ठीक है, टेढ़ी हो गई, पिछला टायर ऊपर हो गया और आप निकलवा लो। एक BMW खड़ा हुआ है, रेप्लिका खड़ा हुआ है। अब देखें ये ओरिजिनल, दिस इज रेप्लिका। फ़र्क तलाश करें स्टार्ट किए बगैर। जी भाई टायर जो है ना हमने खुलवा लिया है। टोपी का शेड हटाते हैं, ओके। और ये दोनों टायर पड़े हुए हैं, ये जो है लगाना है, ये जो है पुराना है। तो लगने के बाद देखते हैं क्या सीन होता है। ओके जी, तो टायर खुलवाने में आए हैं कातिल चौक पर। भाई टायर खोल रहे हैं, देसी तरीका भैया, गोरो वाला तरीका नहीं है अपने पास। उसके बाद फिर ये वाला टायर लगेगा इसमें। अच्छा ये वाला टायर जो है थोड़ा सा बड़ा है और ब्रिजस्टोन का है। ओरिजिनली तो इसमें दूसरा आता है टायर, ये 190 है और लगा हुआ भी इस वक्त इसमें 180 है टायर साइज़। आई थिंक जब से गाड़ी ली है ना इसकी हवा चेक नहीं करवाई थी, तो इसमें यूजुअली हम ठंडी रखवाते हैं, गाड़ी इसमें नहीं कर रही है। 17-18 कम है हवा वहाँ पे ऑलमोस्ट जो है ट्रिप निकलने वाला है। टायर ऑफ, नया टायर ऑलमोस्ट नाम है बाहर बैठ के निकल बहुत बड़ा टायर को टायर में निकलवा हाथ लगाओ ये देखें इतने सारे लोग लगते हैं स्पोर्ट्स बाइक का टायर चेंज करने में। जो है इसकी लीकेज चेक हो रही है, टायर तो लग चुका है। चलो इसी बहाने थोड़ा साफ हो जाएगा।
बबल्स निकलना शुरू हो जाए तो समझ जाएं कि आपकी लीकेज है रिम के फिटिंग में। ओके जी, टायर इस फिक्स। सुधार भाई से हमने टायर लगवा दिया है। अब जो है गंदी काफ़ी हो चुकी है, तो ब्लैक कलर का मसला ये है कि गंदा बहुत अच्छी हो जाता है, तो इसको वॉश करवाते हैं। अब ये साफ बाइक के साथ आपको इसका लुक दिखाते हैं। चलो थैंक यू सुधार भाई। ओके जी, तो फर्स्ट बाइक वॉश सबसे मैंने ख़रीदी है। थोड़ा सा दीदार टायर आपको करा देते हैं। सो दिस इज़ द टायर दैट आई बॉट। ब्रिजस्टोन का टायर है, 190 इसका साइज़ है और ब्रांड न्यू नहीं है, यूज्ड है, चला हुआ है। The bike is washed up. फिर जाके करेंगे इसको पॉलिश। तो फ्यू वर वंडरिंग कि इसकी बाइक का कितना पैसे लगेंगे, तो इस तरह के लोकल वॉश में अगर आप आओगे, पैसे तो 150 चार्ज होते हैं, लेकिन अभी 200 लिए हो सकता है इनकी हो गए होंगे, तो 150 तो बहुत पुरानी बात मैं कर रहा हूँ। तो ठीक है, अब इसमें शाइन की कमी है, चलो पॉलिश करते हैं, इसको चमकाते हैं। ओके जी, तो भाई बाइक जो है ना घर पहुंच चुकी है, टायर इसका चेंज हो चुका है, पुराना टायर ये पड़ा हुआ है, इसका देखना क्या करना है। तो यहाँ पे हम लोग करते हैं वीडियो को एंड। सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को अगर हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं, और दूसरों को भी बताएं। तो टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।